Hello students, welcome to the third video on the chapter number 1 development. Let us go through what is there in CBSE textbook. In NCERT textbook on page number 6 we have the concept of national development jahan par likha gaya hai ki different persons have different as well as conflicting notions or views about the development. Okay, so that we have already discussed. Now look here on the next page. You are able to see one diagram. बड़ी बड़ी इमारतें हैं, okay? और उसके बाजू में कुछ slums हैं. And you were asked one question. Look in the picture and what should be the development goals for such area, okay? So यहाँ पर पूछा गया है कि what should be the developmental goals for such area. तो ये area का developmental goal क्या हो सकता है कि ये जो slum के people हैं, उनको प्रॉपर्ली क्या है कि शिफ्ट किया जाए या फिर क्या है उनके लिए भी एक बिल्डिंग बनाकर उनको प्रॉपर्ली उसमें जगह दी जाए, सैनिटेशन क्लीनलीनेस प्रॉपर हो, यानी इस एरिया का प्रॉपर डेवलपमेंट हो. ओके, सो दैट कुड बी द डेवलपमेंट गोल फॉर दिस पर्टिकुलर एरिया. ओके, नाउ यू दे हैव गिवन वन न्यूज़पेपर आर्टिकल. In short, ये आपको read करना है, but let me take you through this. Now, यहाँ पर एक MNC है, multinational company है, वो production कर रही है, production में काफी toxic waste generate होता है, okay, जो harmful है human beings के लिए, तो toxic waste को dump करने का, shift करने का कॉन्ट्रैक्ट किसी और कंपनी को दिया गया है, और वो कंपनी जिसको ये कॉन्ट्रैक्ट मिला है, ये waste को प्रॉपर जगह पर रखने का, उसने एक सिटी में उस वेस्ट को रख दिया है, और ये टॉक्सिक की वजह से ड्यू टू टॉक्सिकेशन एंड हार्मफुल इफेक्ट्स मेनी पर्संस हैव डाइड, मेनी पर्संस हैव डिफिकल्ट टाइम, एंड सम पर्संस वेर आल्सो सफरिंग फ्रॉम द सिम्टम्स ऑफ पॉइजनिंग, सम वेर एडमिटेड इनटू द हॉस्पिटल. सो इट मींस दैट ओवरऑल it was not good for them, and they have asked few questions ke who has benefited and who has not. So here we can say ke companies have benefited, but many people of that particular city they have not benefited, in fact they have suffered. Ek aur question pucha gaya tha ke inko kya karna chahiye, okay, for the development. So we can say that ke they should go for sustainable development. It means they should make strict rules and regulations about waste management, and they should preserve their natural environment. Development itna bhi nahi hona chahiye ki wo logo ki zindagi ke liye harmful ho jaye, khatra ban jaye. Okay, now so yahan par kya hai, ek example hai ki people have varied and conflicting views about the development. Okay, now let us consider another aspect ki how do we compare different countries or states. Aur yahan par ek bahut achhi baat kahi gayi hai ki even if we want to compare the student, then we cannot use only one criteria. कोई स्टूडेंट की हाइट ज्यादा है, किसी की हेल्थ अच्छी है, कोई ज्यादा टैलेंटेड है, और सबका इंटरेस्ट अलग अलग एरियाज में है, तो एक ही क्राइटेरिया से हम सभी स्टूडेंट्स को कंपेयर नहीं कर सकते. इसलिए देखो जब स्पोर्ट्स की टीम बनानी है तो टीचर अलग स्टूडेंट्स को लेते हैं, डिबेट में जो बोलने में स्मार्ट है उनको लिया जाता है, म्यूजिक में जो एक्सपर्ट है उनको म्यूजिक टीम में रखा जाता है. तो सब स्टूडेंट्स को क्या है कि अलग अलग क्राइटेरिया से हम कंपेयर कर सकते हैं, सेम क्राइटेरिया से सभी को कंपेयर नहीं कर सकते. सिमिलरली कोई भी नेशन को कंपेयर करना है तो सिर्फ एक क्राइटेरिया इंपॉर्टेंट नहीं होता, काफी क्राइटेरिया की जरूरत है. तो उसमें से नेशन को कंपेयर करने के लिए एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है इनकम, एंड इनकम में भी है एवरेज इनकम एंड पर कैपिटा इनकम, जो ऑलरेडी हमने सीखा था. वर्ल्ड बैंक क्राइटेरिया जो मैंने कहा था वो वीडियो में एक मिस्टेक थी, और मैंने कहा भी था कि इट इज 12,236. ओके, so you should keep in mind. Now what else is given? Okay, so about average income they had given the concept which was already discussed in that video,
And there are few questions. Let me take you through these questions. It will help you to prepare the worksheet. They give three example where averages are used. देखो averages बहुत important है क्योंकि overall picture हम समझ सकते हैं due to averages. Okay, it gives us the bird's eye view overall picture of that particular situation. For example, your percentage or marks. वो भी एक average है. अलग-अलग subject में, अलग-अलग examination में आपने जो भी score किया है, उसका on an average out of 100 conversion उसको हम कहते हैं percentage. So it gives you the overall idea about your intelligence, your hardworking nature as well as your IQ. Similarly, rainfall. कौन से area में कितना rainfall हुआ है, वो भी एक particular average से ही क्या है कि measure किया जाता है. Okay. रन रेट क्रिकेट में कुछ ओवर में ज्यादा रन है कुछ ओवर में कम रन है ऑन एन एवरेज रन रेट डिजाइन की जाती है. सो थर्ड क्वेश्चन वी हैव के पर कैपिटा इनकम के अलावा विच अदर प्रॉपर्टी ऑफ इनकम इज इंपॉर्टेंट इन कंपेयरिंग. सो प्लीज नोट पर कैपिटा इनकम के अलावा भी इक्वालिटी इन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम इज वेरी इंपॉर्टेंट. ओके सो अगर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है तो इवन दो पर कैपिटा इनकम मे बी हाई बट डेवलपमेंट नहीं होगा बिकॉज मोस्ट ऑफ द पीपल आर पुअर एंड देयर लिविंग स्टैंडर्ड इज लोअर. देन नेक्स्ट क्वेश्चन दे हैव आस्क्ड दैट कि अगर एवरेज इनकम इंक्रीज हो रही है ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम तो कैन वी कंक्लूड क्या हम ऐसा मान सकते हैं कि इकोनॉमी के लोग बेटर हो रहे हैं. ओके इलस्ट्रेट विथ एग्जाम्पल. नाउ जनरली अगर पर कैपिटा इनकम इंक्रीज हो रही है तो इट्स अ पॉजिटिव थिंग इंक्रीजिंग ट्रेंड है. व्हेन देयर इज इंक्रीज इन पर कैपिटा इनकम तो जनरली इट गिव्स इंडिकेशन दैट पीपल आर हैविंग हायर इनकम एंड व्हेन देयर इज हायर इनकम दे कैन बाय मोर दे कैन कंज्यूम मोर एंड देयर लिविंग स्टैंडर्ड कैन बी हायर. सो जनरली वी कैन अज्यूम. ओके हम देख सकते हैं इंडिया में पर कैपिटा इनकम पहले से काफी इंप्रूव हुई है एंड लिविंग स्टैंडर्ड भी हमारा पहले से काफी इंप्रूव हुआ है. क्वेश्चन नंबर 5 वर्ल्ड बैंक क्राइटेरिया ऑलरेडी हमने डिस्कस किया था. ओके रिच कंट्री के लिए 2016 वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट कहती है कि पर एनम अगर $12,236 से ज्यादा कोई कंट्री में है पर कैपिटा इनकम तो वो रिच कंट्री है. अगर 1005 से भी कम है पर एनम डॉलर टर्म्स में पर कैपिटा इनकम तो वो पुअर कंट्री है. इंडिया लो मिडल ग्रुप में है क्योंकि इंडिया की पर कैपिटा इनकम पुअर से थोड़ी बेटर है बट इससे काफी पीछे है. इट इज 1840. एक और क्वेश्चन है कि नेशन को डेवलप करने के लिए आप क्या कर सकते हो. मैंने एक लॉजिकल आंसर दिया है. ज्यादा इंडस्ट्री सेट की जा सकती है प्रॉपर वेजेस एंड सैलरीज के रूल्स लेबर लॉस बना सकते हैं. ओके मिनिमम वेजेस एक्ट को प्रॉपर मॉडिफाई कर सकते हैं ताकि लोगों को प्रॉपर पेमेंट मिले उनका एक्सप्लोटेशन ना हो. करप्शन बहुत इंपॉर्टेंट है कम करना. बेटर एजुकेशन देना बहुत जरूरी है सो दैट दे कैन कम आउट विथ इनोवेशन एंड दे कैन स्टार्ट द इंडस्ट्रीज. बेटर हेल्थ केयर फैसिलिटीज हेल्थ इज वेल्थ प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर बिजली पानी रोड्स ये सब प्रॉपर अगर होगा तो ज्यादा इंडस्ट्रीज आएगी एंड देयर कैन बी मोर डेवलपमेंट. So these are the suggested answers. So that's all for today. Now friends, मैंने एक puzzle पूछा था जिसका answer आपसे मैंने expect किया था. काफी students को answer मिला होगा. अगर नहीं मिला हो तो वो यहाँ पर क्या है देख सकता है. Puzzle ऐसा था 3 cents है 3 cannibals है एक से दूसरी जगह पर लेकर जाने हैं लेकिन कभी भी number of cents ओके वो कम नहीं होनी चाहिए एज कम्पेयर टू नंबर ऑफ कैनिबल्स. तो कैसे इसको हम ट्रांसफर करेंगे वो आप देख सकते हो. ओके फर्स्ट मैं दोनों कैनिबल्स को ट्रांसफर कर दूंगा दूसरे साइड पे. रिटर्न में एक की तो जरूरत पड़ेगी. ओके फिर से मैं दूसरे कैनिबल को उसमें रखूंगा. ओके एंड अगेन एक को मैं ट्रांसफर कर दूंगा वो रिटर्न जाएगा. ओके अब यहाँ पर 2 cents को मैं भेजूंगा. ओके अब यहाँ पर देखिए 2 cents अभी तक ये इस किनारे पर है तो कोई ये अटैक नहीं होगा. ओके एंड
अब यहाँ पर रिटर्न आने की टाइम